मंकी मंकी तुम सारे डॉगी अपना कलेक्ट कर रहे हो। विवान वुल्फ कैसे बोलता है? विवान के पास मंकी है, विवान का पास टर्टल है, डॉगी है। प्यारी कर दो विवान। मंकी को भी प्यारी कर दो। अच्छा टर्टल को भी प्यारी कर दो। विवान वुल्फ कैसे बोलता है? हाँ भैया प्यारी करता है अपने सारे टॉयज को। विवान डॉगी कैसे बोलता है? ओके। विवान हाय कर दो। विवान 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 बम बम करोगे? विवान बम बम करोगे? तो बताओ वुल्फ कैसे बोलता है? अच्छा और डॉगी कैसे बोलता है? डॉगी बता दो। बम बम करा दो ना। तो बताओ डॉगी कैसे बोलता है? और कैट? कैट कैट कैसे बोलती है? विवान कैट पानी कैसे चला बोलती दो ना, है? पानी चला। नहीं बताएंगे तो विवान। बताओ कैट कैसे चलती है? कैट कैसे कैट नहीं कैट कैसे बोलती है? बताओ मियाँ मियाँ कैसे? चुट्टू लग गया। चल पानी चला दो, पानी चला दो। विवान कैट कैसे बोलती है? और डॉगी? और काऊ? लॉइन लॉइन लॉइन। अच्छा प्यारी कर दो भैया। मैं तो मंकी खाए। फुक्की कर दिया। सबको हाय बोल दो। सब लोग। बहुत